मौसम तो चेंज होता रहता है, कभी सर्दी है, कभी गर्मी और कभी बरसात। बरसात के मौसम में इन्फेक्शन और वायरल जैसी छोटी छोटी बीमारियों के लिए आप लोगों को डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत पड़ती है, तो बिल्कुल नहीं। अब आपके लिए लेकर आ गए हैं फॉरएवर लिविंग प्रोडक्ट्स का एक बेस्ट प्रोडक्ट, जिसका नाम है फॉरएवर एलो टर्म। इसमें एलोवेरा और टर्मरिक के गुण पाए जाते हैं। इसके बेनिफिट्स को जानते हैं। ये नेचुरली है, नेचुरली होने के साथ साथ सेफ भी है, और ये स्किन जैसी बीमारियों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और फॉरएवर एलो टर्म को यूज करने के लिए और इसे ऑर्डर करने के लिए दिए गए नंबर पर हमें कॉन्टेक्ट करें। थैंक यू एंड डू सब्सक्राइब फॉर मोर इन्फॉर्मेशन। बाय बाय।